हाँ, आपका नाम क्या है? फातिमा। आपके पिताजी का नाम? इसराइल। किस गांव की निवासी हो? नाथापट्टी। नाथापट्टी थाना? पटेहरा। जिला? कुशीनगर। क्या मामला है आपके घर? क्या मामला हुआ है? परसों का रात्रि खनिया किस तारीख को? 17 तारीख को कितनी बजे करीब क्या मामला हुआ? 11 बजे रात के हाँ। हमनी के सब जना, हम, हमार दीदी, हमारा दीदी के लड़की आ हमार अम्मा सुतरनी के वही घर में बकरियों रहल 4-5-7 गो। ओकरा बाद से जब आग लगा दिल छेदी मैनेजर आ शहीद रियासत लगा कर कहतर लोग कि आग लग गई बुताओ लो। ओकरा बाद बुतैबो कैल लो आ घर में से घींच के हमरा दीदी के, हमरा अम्मा के खूब मरल। इसकी सूचना आपने स्थानीय थाने को दी है? थाना पर नहीं है तो थाना पर जब कब आई थाने में? 11 बजे कल 18 तारीख को? जी। तो 11 बजे दिन में? जी। तो क्या हुआ? दरोगा जी क्या कहे एप्लीकेशन दी? हमारे भाई दिले तो कहले कि सर हमारा घर जला दिया गया है, इथी इसको गिरफ्तारी करिए। तो सर ने बोला कि इथी दरोगा साहब ने बोला कि इथी तुम लोग झूठी हो, यहीं फंसा रही हो, तबाह कर दिए हो गांव को लोग को झूठी बात बनाकर। तो हम बोलने की हम जात बनी मीडिया साहब के पास, हम सब बयान बताए तो हमरा भाइयों के मरले बड़े साहब आ हमरो को मरले ले जाकर अंदर कर दिया। क्या नाम है बड़े साहब का? हरिंदर मिश्रा। हरिंदर मिश्रा। तुमको मारे थे वो? जी। जहाँ उत्तर प्रदेश सरकार का यह दावा है कि औरतों का, महिलाओं का सम्मान किया जाए, वहीं ये दरोगा इस सरकार में, आप महिला हैं उसके बाद इन्होंने मार दिया आपको। जी। अच्छा। तो क्या आप इस सरकार से संतुष्ट हैं? नहीं है? नहीं। तो उसका बाद भी चालान कर दिए। चालान कर दिए? 151 में? जी। ओकरा बाद कसिया गईनी के तो कसिया SDM साहब कहतनी कि इधी बा इसको चालान कर दिया जाए दमरिया। हाँ। तो हम बोलने की जहाँ रउआ भेजे के बा तहाँ भेजी, हम जाए खतरा घरे मरते ही मानी के जराओ तरलो मुआओ तरलो और ना बोल तरलो कि यही में उठा के डाले जा तरलो तो गाँव के लोग जुट गए। ये काम किसके सह पर हो रहा है? सरजू प्रधान। सरजू प्रधान? जी। आपके गांव का प्रधान है? जी। तो क्या ये समाचार प्रकाशन के बाद यदि कोई कार्रवाई नहीं होती है तो क्या फिर से आप आमरण अनशन पर बैठने को बाध्य होंगी? जी, हम बैठेंगे, हमारा वहाँ मृत्यु हो जाए तभी परवाह नहीं। परवाह नहीं है।